हेलो पशुपालक भाइयों, आज हम बताने वाले हैं केटकप चटनी के बारे में। केटकप चटनी अगर आपके पशु में किसी भी प्रकार का खांसी, जुकाम, सर्दी या आपके पशु बहुत ज़्यादा ढांस रहा है तो आप अपने पशु को ये केटकप चटनी चटा करके आप अपने पशु का खांसी जुकाम छुड़ा सकते हैं। दोस्तों, ये बहुत ही बेहतरीन प्रोडक्ट है। इसका ईच 10 ग्राम में ये सभी कंटेंट मिला हुआ है, आप देख सकते हैं। और दोस्तों, इसको खिलाने की विधि, गाय भैंस को 25 से 30 ग्राम और घोड़ा गधा को भी 20 से 25 ग्राम और भेड़ बकरी को 10 से 15 ग्राम और डॉग को 5 ग्राम खिला सकते हैं। दोस्तों, इसका MRP 99 है, आप खिला सकते। बहुत ही बेहतरीन प्रोडक्ट है।